बहुत समय पहले की बात है। एक घना जंगल था जहाँ पेड़ पौधे लहराते थे, नदियाँ कलकल करती थीं और पक्षियों की चहचहाहट से वातावरण गूंजता रहता था। इस जंगल में अनेक जानवर रहते थे। हर कोई अपनी अपनी जिंदगी में मग्न था। उन्हीं जानवरों में एक गधा और एक लोमड़ी भी रहते थे। दोनों अच्छे मित्र थे, परंतु दोनों का स्वभाव बिल्कुल विपरीत था। गधा, जिसका नाम कालू था, पास के गांव में एक धोबी का काम करता था। वह दिन भर भारी कपड़े ढोता और रात को जंगल में विश्राम करता। वह मेहनती तो था, पर उतना ही मूर्ख और जिद्दी भी। दूसरी ओर लोमड़ी सुमति था, चालाक, चंचल और बहुत समझदार। सुमति को शिकार करना आता था और वह जंगल के नियमों को भली भांति जानता था। वह जानता था कब छुपना है, कब भागना है और कब हमला करना है। गधे और लोमड़ी की दोस्ती अनोखी थी। एक मूर्ख और भोला, दूसरा चालाक और चालबाज। एक दिन गधा जंगल में अकेले भटक रहा था। उसका मालिक धोबी उसे बहुत सख्ती से काम करवा रहा था। वह थका हुआ था और कुछ पल की शांति चाहता था। तभी उसे एक आवाज सुनाई दी। अरे ओ गधे भाई, कहाँ जा रहे हो? गधे ने मुड़कर देखा। एक पतले भूरे रंग के लोमड़ी ने मुस्कुराते हुए पूछा। बस यूं ही टहलने निकला हूं। मालिक बहुत तंग करता है, गधे ने कहा। तब लोमड़ी ने कहा, अरे तो आओ, कुछ पल विश्राम करो मेरे साथ, मैं भी अकेला हूं। लोमड़ी ने उसे आमंत्रित किया। धीरे धीरे दोनों में बातचीत होने लगी और एक अनोखी दोस्ती की शुरुआत हुई। साथ साथ रहने लगे कुछ ही दिनों में दोनों की दोस्ती गहरी हो गई। वे रोज रात को जंगल में मिलते और भोजन की तलाश में निकलते। लोमड़ी ने देखा कि गधा भोजन ढूंढने में बिल्कुल भी चतुर नहीं है। वह जहाँ कुछ हरियाली दिखती, वहीं घास चरने बैठ जाता। पर लोमड़ी जानता था कि कैसे गांव के खेतों में चोरी छिपे जाना है और बिना पकड़े हुए पेट भरना है। एक दिन लोमड़ी ने गधे से कहा, गधे भाई, क्यों ना आज रात हम गांव के खेतों में जाएं? वहां बहुत ही रसदार गन्ने उगे हुए हैं। तुम घास छोड़ो, एक बार गन्ना चख लो, मजा आ जाएगा। लोमड़ी की बात सुनकर गधे की आंखें चमक उठीं। गन्ना? अरे वाह, मैंने तो कभी चखा भी नहीं। चलो, आज तुम जो कहो वही करूंगा। रात को दोनों गांव की ओर चल पड़े। लोमड़ी ने रास्ते में गधे को सावधानी बरतने के लिए कहा। ध्यान रहे गधे भाई, खेत मालिक बहुत सख्त है। कोई आवाज मत करना, वरना हम पकड़े जाएंगे। गधा सिर हिलाकर मान गया। जैसे ही वे खेत में पहुंचे, गधा गन्नों पर टूट पड़ा। लोमड़ी चुपचाप कोने में बैठकर अपने हिस्से के गन्ने चबा रहा था। परंतु थोड़ी देर बाद गधा बोला, लोमड़ी भाई, मेरा मन कर रहा है कि मैं जोर जोर से गाऊं। खाने के बाद गाना मेरा शौक है। लोमड़ी ने आंखें फाड़ते हुए कहा, क्या पागल हो गए हो? यहाँ कोई तुम्हारा शौक नहीं पूछ रहा। अगर तुमने आवाज निकाली तो हम पकड़े जाएंगे। गधा बोला, पर मैं नहीं मान सकता। संगीत मेरी आत्मा का भोजन है। लोमड़ी ने उसे बहुत समझाया। गधा भाई, अभी समय नहीं है, जंगल में गाओ, यहाँ नहीं। पर गधा नहीं माना। वह जोर जोर से रेंकने लगा। ढेंचू ढेंचू। गांव वाले जाग गए। खेत का मालिक डंडा लेकर दौड़ पड़ा। लोमड़ी तो पहले ही भाग खड़ा हुआ, लेकिन गधा पकड़ा गया। उसकी खूब पिटाई हुई और सुबह होते होते वह बुरी हालत में जंगल लौट पाया। तब लोमड़ी ने कहा, देखा, मैंने मना किया था ना। तुम्हारे मूर्खता की वजह से तुम मारे गए। आवाज निकालने की क्या जरूरत थी? गधे ने गर्दन झुकाई, बोला, सॉरी, आगे से नहीं करूंगा। पर क्या मूर्ख गधा कभी सीख पाता है? अगले ही दिन वह फिर अपनी जिद पर था। लोमड़ी समझ गया कि गधे को सीधा करना मुश्किल है। वह सोचने लगा, इस मूर्ख के साथ दोस्ती निभाना खतरे से खाली नहीं, पर क्यों ना इसका उपयोग ही कर लिया जाए। अब लोमड़ी ने एक योजना बनाई। वह गधे को अपने साथ एक अन्य गांव ले गया, जहां खेतों के पास ही एक मुर्गी फार्म था। उसने कहा, गधे भाई, आज मैं तुम्हें असली स्वाद दिलाऊंगा।
अंडे और मुर्गी के मांस का। गधा हक्का बक्का होकर बोला। मैं तो शाकाहारी हूँ, मुझे ये सब नहीं चाहिए। लोमड़ी मुस्कुराया। तुम गन्ना खाओ, मैं अपना शिकार कर लूंगा, पर इस बार गाना मत गाना। गधा मान गया। दोनों खेत में पहुंचे। गधा गन्ना चबाने में लग गया और लोमड़ी धीरे से मुर्गी फार्म की ओर बढ़ गया। उसे एक मोटी मुर्गी मिल गई और वह उसे पकड़कर खा गया। पर गधा फिर अपनी पुरानी आदत पर उतर आया। खाना खत्म करते ही जोर जोर से गाने लगा, ढेंचू ढेंचू। इस बार मुर्गी फार्म के मालिक डंडा लेकर निकल पड़े। लोमड़ी फिर भाग गया, लेकिन इस बार गधे को इतनी बुरी तरह पीटा गया कि उसकी हड्डियां चटक गईं। वह लहूलुहान हालत में वहीं पड़ा रहा। सुबह लोमड़ी गधे दोनों जंगल में मिलते हैं और लोमड़ी गधे की हालत देखकर बोला, अब भी नहीं सुधरे? गधे ने आहिस्ता से कहा, मैं मूर्ख था, मुझसे गलती हुई। अब मैं समझ गया हूँ कि वक्त और जगह की पहचान जरूरी है। बिना सोचे समझे बोलना या गाना मूर्खता है। लोमड़ी ने सिर हिलाया। बहुत देर कर दी तुमने ये सीखने में, और इस बार अपनी जुबान पर काबू रखना।